तो भाई अपन ने अभी बारिश हो रही है, ठीक है, देख लो पूरा गिला हो रखा है। तो अभी अपन ने खाद डाल दिया, ये वाला यहाँ से उठा के खाली कर दिया। ये पेड़ है, हम लोग की वीडियो में मैंने दिखाए थे, अभी ये बड़े हो रखे हैं अभी तक। और ये खाद था, यहाँ पे 2 बेड ये थे और 1 बेड ये था, उसको अपन ने वहाँ शिफ्ट कर दिया, ठीक है। वो अराउंड 30 कुंटल के आसपास बैठेगा। और ये अभी अपना थोड़ा सा खाद बता, ये 2-3 कुंटल के आसपास। बाकी ये वहाँ तक था, वो वहाँ और यहाँ से यहाँ तक था। वो बैच सोल्ड आउट हो चुका है और नया बैच स्टॉक हो गया, उसमें अपन ने गोबर भर दिया वहाँ पे। अब इसको फोड़ेंगे धीरे धीरे। अभी आज बारिश थी तो फसल की कटाई वगैरह नहीं हो पाई। तो दैट्स इट एज यू कैन सी। और बगर आ रखा है वापस सभी पेड़ों के, और उस साइड में नींबू के भी, ठीक है, मौसमी वगैरह, ये आंवले वगैरह लग रखे हैं, ठीक है। और दैट्स इट, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।